नमस्कार। मैं हूं CL तलानिया, GPC सीकर से। और GPC सीकर के ई लेक्चर वीडियोस की YouTube चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। और YouTube की वीडियो की इस कड़ी में आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप। और इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप में जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है सीलिंग फैन। और सीलिंग फैन में हम क्या क्या पढ़ेंगे वो है सीलिंग फैन का कंस्ट्रक्शन, उसकी वर्किंग, वायरिंग डायग्राम, असेंबलिंग एंड डिसमेंटलिंग। और इस इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप का कोड है EE 209। तो हम आज पढ़ेंगे छत का पंखा। तो लीजिए शुरुआत करते हैं, पढ़ते हैं छत का पंखा। तो छत का पंखा हमने सभी ने देखा हुआ है। और इलेक्ट्रिकल ने हमारे दैनिक जीवन में आने वाले बहुत से विद्युत उपकरणों का आविष्कार किया है। और उन बहुत सारे विद्युत उपकरणों में छत का पंखा है वो सबसे अधिक काम आने वाला विद्युत उपकरण है। यानी पंखा बहुत ही ज़्यादा काम आता है, गर्मियों में 24 घंटे चलता ही रहता है। तो छत का पंखा हम पढ़ेंगे तो इसमें हम पहले उसका कंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे। और कंस्ट्रक्शन यानी संरचना में पंखे में क्या क्या भाग होते हैं उनके बारे में जानेंगे। तो पंखे के जो मुख्य रूप से जो भाग होते हैं वो इस प्रकार से हैं: बोबिन, बोल्ट, ऊपरी कैनोपी, लटकन छड़, टर्मिनल संयोजक, संधारित्र, पंखुड़ियां, मोटर, निचली कैनोपी, सजावटी कप, स्टेटर, रोटर और बियरिंग। तो हम थोड़ा सबके बारे में हम जानेंगे। बोबिन क्या होती है? जो पंखे के स्टेटर में जो वाइंडिंग वगैरह जो हम करते हैं, कोयल की जो वाइंडिंग करते हैं वो बोबिन की हेल्प से ही हम करते हैं। और उसके बाद हम देख रहे हैं इसमें बोल्ट ये कहाँ लगा होता है पंखे में? ये बोल्ट क्या होता है कि जहाँ पे छत की कड़ी होती है उस कड़ी से पंखे को जोड़ने के लिए वहाँ कड़ी के साथ में एक रबर का गुटका और उसके साथ नट बोल्ट से एक क्लिप असेंबली होती है, पूरी की पूरी क्लिप असेंबली, जो कि छत के ऊपर जो कड़ी लगी होती है उसको पंखे को लटकाने में काम आती है। तो वहाँ पे ये बोल्ट लगा रहता। तो आपके यहाँ जैसे हम इस फिगर में देख रहे हैं तो ये यहाँ पे बोल्ट लगा हुआ है। फिर है ऊपरी कैनोपी। तो ये जैसे ये कप के आकार का है, ये ऊपरी कैनोपी, इसको कैनोपी बोलते हैं। ये कैनोपी क्या करती है? जो पूरी जो अपनी पिन जो है या क्लिप असेंबली है उसको ऊपर से पूरा कवर कर लेती है, ढक लेती है। और पंखे की जो लुकिंग होती है उसको बिगड़ने नहीं देती और पंखे को अच्छा लगता है इसको लगाने के बाद। ये आपकी ये छुप जाती है बोल्ट वगैरह आदि। उसके बाद में है लटकन छड़। तो ये यहाँ से पंखे की जो है इसकी लटकाने की जो लंबाई है उसको बढ़ाने के लिए हम एक लटकन छड़ लगाते हैं। तो पंखे की जो पैकिंग के साथ में लटकन छड़ जो आती है वो छोटी आती है, 1 फीट के आसपास आती है। लेकिन अगर हमें हमारे रूम की हाइट अगर ज़्यादा है तो हम इस छड़ को लंबी भी ले सकते हैं, 2 फुट की भी ले सकते हैं, 3 फुट की भी ले सकती है। और जैसी हमारी रिक्वायरमेंट होती है उसके अनुसार ये लटकन छड़ की लंबाई हम ले लेते हैं। और उसके बाद में है टर्मिनल संयोजक।
अब हम यहाँ नीचे ये आते हैं लटकन छड़ के, अब ये नीचे यहाँ पे, तो ये यहाँ पे ये है टर्मिनल संयोजक। अब ये टर्मिनल संयोजक में क्या होता है कि ये आपका यहाँ पे स्टेटर रोटर ये इनसे आके जो इसकी वाइंडिंग है, तो यहाँ पे दो वाइंडिंग होती है, वाइंडिंग से जो तार निकल के बाहर कनेक्शन के लिए आते हैं वो टर्मिनल संयोजक में होते हैं। यानी कि हमें तार लटकाने की बजाय वहां एक टर्मिनल संयोजक लगा दें ताकि वहां हम सप्लाई के सीधे तार जोड़ सके। उसके बाद में है संधारित्र। तो इसके पास में इस साइड में यहाँ पे संधारित्र या कैपेसिटर के लिए जगह बनी होती है, तो वो वहां हम उसके लिए भी तार निकले होते हैं, यहाँ हम कैपेसिटर को जोड़ देते हैं और उसकी पैकिंग कर देते हैं। तो ये जो यहाँ पे जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर जो पंखे में, छत के पंखे में जो कैपेसिटर काम में लेते हैं, वो जो कैपेसिटर है वो 2.5 माइक्रो फैराडे का इस्तेमाल किया जाता है। याद रखो, ये आपके ऑब्जेक्टिव ट्यूशन में आ सकता है। तो छत के पंखे में जो संधारित्र काम में लेते हैं वो उसकी रेटिंग है 2.5 माइक्रो फैराडे। इसके बाद में ये जो अगला भाग है वो है पंखुड़ियाँ। तो ये यहाँ पे ये देखो, ये पंखुड़ियाँ लगी हुई है, पंखुड़ियाँ। तो ये जो पंखुड़ियाँ हैं ये 3 भी हो सकती हैं, 4, यानी कि नंबर कम या ज़्यादा हो सकती है। तो ये जो पंखुड़ियाँ हैं ये घूमने वाला इसका जो भाग है उस पे लगी रहती है, और ये पंखुड़ियों की जो साइज है वो अलग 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 होती है। ये पंखुड़ी की साइज 900 mm हो सकती है, 1050 mm हो सकती है, 1200 mm हो सकती है और 1400 mm भी हो सकती है। तो ये जो हवा को काटने के लिए जो एरिया कवर करता है उसके अनुसार ये पंखे की हम मार्केट से खरीदे तो स्वेप्ट इसका बताना पड़ता है किस साइज का, 900 का, 1050 का, 1200 का और 1400 का। 1400 की बड़ी साइज होती है, बड़े रूम के लिए ये होती है। इसके बाद में है मोटर। तो पंखे में जो मोटर काम में ली जाती है वो मोटर होती है सिंगल फेज कैपेसिटर स्टार्ट मोटर काम में ली जाती है। तो मोटर के बारे में हम थोड़ा आगे और डिटेल से पढ़ेंगे। तो इसके अंदर ये जो मोटर काम में लग जाती है, ये याद रखो, सिंगल फेज कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर काम में ली जाती है। उसके बाद में यहाँ पे ये है निचली कैनोपी। तो ये जैसे ऊपर लगी है ऐसे नीचे भी कैनोपी है, तो नीचे वाली कैनोपी भी यहाँ पे जो कैपेसिटर है और ये टर्मिनल संयोजक है उसको कवर कर लेती है और जो पंखे का जो लुक है उसको अच्छा बना देती है। इसके बाद में है सजावटी कप। तो सजावटी कप है, वो सजावटी कप क्या होता है कि ये जो इसके नीचे की तरफ लगा रहता है, जो ये रोटर है इसके नीचे की तरफ इसके अंदर कोई डेकोरेटिव कुछ चीजें लगा देते हैं, उससे क्या ये डेकोरेशन इसका बढ़ जाता है। तो आजकल कुछ लाइट लगा लेते हैं, कुछ और कोई चमकीली चीजें लगा देते हैं। और इसके बाद में है स्टेटर। तो पंखे में जो स्टेटर होता है, तो स्टेटर क्या होता है, ये घूमता नहीं, ये स्टेटर जिसको हम बोलते हैं वो रहता है स्थिर, ये इसका स्थिर भाग है। यानी कि पंखे की जो वाइंडिंग है, पंखे की जो वाइंडिंग है वो स्टेटर पे की जाती है, और बाकी दूसरी जैसे मोटर है उनकी जो वाइंडिंग है रोटर पे की जाती है, लेकिन पंखे की जो वाइंडिंग है वो स्टेटर की जाती है, लेकिन स्टेटर इसमें स्थिर रहता है। और अगला भाग है इसका रोटर। तो रोटर है, रोटर इसका जो घूमने वाला भाग है उसको हम रोटर कहते हैं। रोटर की साथ में ब्लेड लगी रहती है, रोटर घूमता है, ब्लेड घूमती है और हवा को काटते हैं, और इस ब्लेडों के बीच में भी एक पिच एंगल लगाता है 10 या 15 डिग्री का, जो कि हवा को काटने में सहायक होती है। उसके बाद में है बियरिंग। तो इसके अंदर एक बियरिंग होता है। बियरिंग क्या करता है, तो यहाँ पे जो इसका पंखे का जो एक्सल है, जो धुरी है, तो
जिस पे ये पंखे का पूरा ये वजन होता है तो उसको पकड़ के रखता है और ये बेरिंग उसको घूमने में मदद कर, बेरिंग के अंदर फंसा रहता है। तो ये बेरिंग इसको स्मूथली घूमने में सहायता करता है। और बेरिंग का जो मटेरियल है बहुत ही मजबूत होता है, क्योंकि पूरे पंखे का जो वजन है वो बेरिंग उठाए रखता है। तो ये सारे के सारे ये इसके भाग थे। इसमें यहाँ पे ये स्प्लिट पिन भी लगी रहती है, जो कि इसकी जो छड़ है उस छड़ को खोलने जोड़ने के काम में आती है। तो ये ऊपर ये बोल्ट लगा था, ये ऊपरी कैनोपी है, स्प्लिट पिन है, ये निचली कैनोपी है, संधारित्र है, ये टर्मिनल संयोजक है, ये पास में ढक्कन है, ये पंखुड़ी है और ये छत का पंखा है। तो ये छत का पंखा है। अब हम अगला इसका हम देखेंगे रेगुलेटर और दूसरी चीजें। अच्छा, रेगुलेटर देखने से पहले हम इसका सिद्धांत यानी इसका कार्य सिद्धांत देखेंगे। कार्य सिद्धांत, पंखा काम कैसे करता है। तो छत के जो पंखे की मोटर होती है तो मोटर से ही पंखा चलता। तो मोटर होती है वो कैपेसिटर टाइप की इंडक्शन मोटर होती है। कैपेसिटर टाइप की इंडक्शन मोटर होती है। ये ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखने के लिए जरूरी है कि पंखे में कौन सी मोटर काम में ली जाती है। तो वो कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर काम में ली जाती है। मोटर के स्टेटर में दो वाइंडिंग होती है। पहली बात तो अभी याद रखो कि मोटर में स्टेटर में वाइंडिंग होती है, वाइंडिंग में दो वाइंडिंग होती है। दोनों में से एक को हम स्टार्टिंग वाइंडिंग कहते हैं तथा दूसरी को रनिंग वाइंडिंग, उसका दूसरा नाम मुख्य वाइंडिंग है कहते हैं। यानी कि पंखे में दो वाइंडिंग है, एक का है क्या कहते हैं, एक को स्टार्टिंग वाइंडिंग और दूसरी को हम कहते हैं रनिंग वाइंडिंग। रनिंग वाइंडिंग का दूसरा नाम मुख्य वाइंडिंग भी है। पंखे में एक रोटर तथा एक स्टेटर होता है। छत के पंखे में स्टेटर के अंदर होता है, जो वाइंडिंग है स्टेटर के अंदर होती है, इस पर ही वाइंडिंग की जाती है। छत का पंखा स्टेटर के ये अंदर है, पंखे के अंदर होता है और जो वाइंडिंग है वो स्टेटर में की जाती है, जबकि रोटर बाहर की ओर लगा रहता है। ये याद रखना, रोटर बाहर की ओर होता है, स्टेटर अंदर होता है। अब जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है, जो स्टार्टिंग वाइंडिंग का भी एक दूसरा नाम है, उसको हम कहते हैं सहायक कुंडली या एक्सेसरी वाइंडिंग। तो स्टार्टिंग वाइंडिंग में एक संधारित्र या कैपेसिटर लगा होता है। स्टार्टिंग वाइंडिंग में श्रेणी में एक कैपेसिटर लगा होता है तथा इसके बाद इसको रनिंग वाइंडिंग के समानांतर क्रम में जोड़कर सप्लाई से संयोजित कर देते हैं। तो ये इसको समझो, इसको क्या, यानी कि हमारे पास ये यहां देखो कि ये स्टार्टिंग वाइंडिंग है और इस स्टार्टिंग वाइंडिंग में इसके सीरीज में ये कैपेसिटर जुड़ा हुआ है और दूसरी वाइंडिंग है रनिंग वाइंडिंग। इस वाइंडिंग और इस वाइंडिंग दोनों को पैरेलल में समानांतर क्रम में जोड़ दिया और जोड़ने के बाद में इधर से हमने इसको शॉर्ट कर दिया और ये इधर से शॉर्ट करके हमने इसको सप्लाई से जोड़ दिया। साथ में सप्लाई से जोड़ते वक्त इसको हमें जो रेगुलेटर है उसको भी हमने इसके सीरीज में, फेज की सीरीज में जोड़ दिया। यानी कि श्रेणी में एक संधारित्र लगा था तो इसके बाद इसके रनिंग वाइंडिंग के साथ समानांतर क्रम में जोड़कर सप्लाई से संयोजित कर देते हैं। पंखे द्वारा ली जाने वाली जो धारा है वो सहायक या मुख्य वाइंडिंग में जो प्रवाहित धारा है उसके वेक्टर योग यानी सदिश योग के बराबर होता है। यानी इस वाइंडिंग की धारा, इस वाइंडिंग की धारा, इन दोनों धाराओं का सदिश योग पंखे की कुल धारा होती है। अब यहाँ से हम ये देखते हैं कि ये यहाँ पे ये रेगुलेटर है, ये रेगुलेटर है और ये रेगुलेटर इसके साथ में जुड़ा हुआ है और इसके टर्मिनल 1 2 3 4 ये 5 पॉइंट है। हम जैसे स्टैंड को इस पे कर दे, यानी कि हम जो स्टेटर की जो वाइंडिंग को सप्लाई मिल रही है उस सप्लाई को, वोल्टेज को हम इससे कम ज़्यादा कर सकते हैं और उससे घूर्णन गति कम
ज़्यादा हो सकती है। तो ये यहाँ से हम देखते हैं कि जो रेगुलेटर क्या होता है, रेगुलेटर की जो वर्किंग है वो देखो, विद्युत पंखे की घूमने की जो अधिकतम गति होती है, जो अधिकतम गति है उसको अपेक्षाकृत घटाने के लिए स्टेटर के श्रेणी क्रम में एक रेगुलेटर संयोजित किया जाता है। यानी अगर हम रेगुलेटर काम में नहीं लेंगे तो पंखा अपनी अधिकतम गति से चलेगा, मैक्सिमम स्पीड से चलेगा। उस स्पीड को थोड़ा हमें कम करना है तो उसके लिए हमें रेगुलेटर का प्रयोग करना पड़ेगा और रेगुलेटर को स्टेटर के श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। तो ये स्टेटर पर आरोपित मुख्य वोल्टता होती है उसको घटा देता है, जिसके कारण उसकी घूर्णन गति घट जाती है। आजकल जो रेगुलेटर काम में लेते हैं, जो ये जो रेगुलेटर, ये पुराना रेगुलेटर है, इसको हम प्रतिरोध रेगुलेटर कहते हैं। रेगुलेटर कौन सा, ये प्रतिरोध टाइप है, उसको काम में नहीं लेते। आजकल इलेक्ट्रॉनिक फैन रेगुलेटर का प्रयोग किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक का। तो इस इलेक्ट्रॉनिक टाइप वाला जो रेगुलेटर है उसमें विद्युत की जो खपत है वो नेग्लिजिबल, नगण्य होती है, इसमें खपत नहीं होती है। जबकि जो रेजिस्टिव जो रेगुलेटर है प्रतिरोध वाला, वो उसको हम स्पीड करते हैं तो ये ज़्यादा बिजली की खर्च करता है। अब हम आगे पढ़ेंगे, ये तो था रेगुलेटर और स्टार्टर। अब हम इसके आगे पढ़ेंगे कि जो पंखा है, छत का जो पंखा है उसको खोलते कैसे हैं और पुनः उसको फिट कैसे करते हैं, यानी कि पंखे को असेंबल और डिसमेंटल करना। तो डिसमेंटल का मतलब उसको खोलना, एक एक चीज को खोलना, असेंबल करना, अलग अलग पार्ट है उनको इकट्ठा करके वापस जोड़ना। तो पहले हम डिसमेंटलिंग करेंगे फिर असेंबल करेंगे। तो छत के पंखे को खोलना एवं पुनः फिट करना। तो पंखे की जो मरम्मत और परीक्षण करने के लिए हम कुछ स्टेप्स काम में लेते हैं। वो स्टेप किस तरीके से हैं, बारी बारी से हम कैसे कैसे क्या करेंगे। तो पंखे को डिसमेंटलिंग करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सीलिंग रोज के विद्युत कनेक्शन हटाते हैं। सीलिंग रोज किसको बोलते हैं, जो छत पे जहाँ पे पंखा लगा रहता है वहाँ पे एक पॉइंट छोड़ा जाता है, उसको हम बोलते हैं सीलिंग रोज लगी है। उस सीलिंग रोज वहाँ से क्या है कि वहाँ से हम उसके बिजली के कनेक्शन को हटा देते हैं, उसके बाद उसको हम खोलते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम क्या करेंगे कि ये साथ में पंखा को भी हम देखते रहेंगे। देखो ये, उसके बाद में क्या करते हैं, पिन को हटाकर बोल्ट के नट को खोला जाता है। यानी कि ये जो एक ऊपर की जो कैनोपी है इसको हटा देते हैं और हटाने के बाद में यहाँ पे ये जो क्लिप असेंबली है, नट बोल्ट वगैरह जो क्लिप है, नट है, बोल्ट है, जो भी है उसको हम खोल देते हैं, उसको खोल देते हैं। अब बोल्ट को खोलकर पंखे को टेबल पर रखने से पहले रोटर पर लगा डेकोरेशन को हटाया जाता है। यानी कि यहाँ से हम खोल के ऊपर छत पे से पंखों को उतार के किसी चीज पे, टेबल पे, जमीन पे कहीं भी रखेंगे। रखने से पहले इसके नीचे यहाँ पे ये क्या जो पासवर्ड, ये जो यहाँ पे कुछ डिजाइन वगैरह एक्स्ट्रा लगी होती है तो उसको हटा देते हैं। तो वो टेबल पे रखने पहले यहाँ हम कपड़ा वगैरह कुछ रखते हैं ताकि इस पे खरोंच नहीं आए। कोई डेकोरेशन की चीज है तो उसको खोल देते हैं ताकि वो खराब नहीं हो। अब अगला इसका पॉइंट है वो है कि पंखे की पंखुड़ियों का स्क्रू ढीला करके, ये पंखे की पंखुड़ियाँ हैं, ये पंखे की पंखुड़ियाँ हैं, तो इनके जो स्क्रू लगे रहते हैं तो उनको स्क्रू को खोलकर हम इनको पंखे की पंखुड़ियों को हटा देते हैं। फिर हटाने के बाद ये नीचे वाली जो कैनोपी है, नीचे वाली कैनोपी इसको भी खोल देते हैं, उसका स्क्रू ढीला करके इसको भी हटा देते हैं या साइड में कर देते हैं। तो उसके बाद में क्या करते हैं, जो सप्लाई यहाँ पे ये जो टर्मिनल संयोजक है यहाँ पे हम इसके बिजली के तार में जोड़े रखते हैं। तो सप्लाई के तार को हम हटा देते हैं, सप्लाई के तार को हटाया जाता है और उसके जो कैपेसिटर है वहाँ उसके भी तार को हटा देते हैं और कैपेसिटर को भी
हटा देते हैं यहाँ से और कैपेसिटर को हटाकर एक सुरक्षित जगह हम रख देते हैं। और कैपेसिटर को हटाकर हम कैपेसिटर को एक बार हम डिस्चार्ज भी कर देते हैं। डिस्चार्ज करने से ये है कि हम बाई द वे उसके टर्मिनल पे हमारे हाथ से कोई शॉर्ट नहीं हो जाए, तो हमें झटका नहीं लगे, तो इसलिए कैपेसिटर को हमें डिस्चार्ज सेफ्टी के लिए कर देना चाहिए। और उसके बाद हम क्या करते हैं, स्प्लिट पिन को निकालकर लटकन छड़ को निकाला जाता है। ये यहाँ पे स्प्लिट पिन है, यानी कि ये जो छड़ है इसको जोड़ते हैं उस पिन की सहायता से, उसको निकाल के और इस जो छड़ है उसको अलग कर देते हैं, छड़ को अलग कर देते हैं। फिर निचले ढक्कन को स्क्रू, निचले के ढक्कन के स्क्रू खोलकर उसे हटाया जाता है। अब ये नीचे यहाँ पे ये जो आपका रोटर वगैरह है, इसके जो ये ढक्कन है इसको हम खोलकर इसको हटा देते हैं। आगे देखते हैं आगे क्या है, जो इसको खोल के फिर आगे हम इसके जो रोटर है उसको खोल देते हैं, रोटर को खोल देते हैं। तो अब रोटर को खोलने के बाद हम क्या करते हैं, ये लकड़ी की हथौड़ी या रबर की हथौड़ी की सहायता से ऊपर का ढक्कन हटाया जाता है। यानी कि अगर हम लोहे की हथौड़ी लेंगे तो ये स्टेटर रोटर ये सब मेटालिक पार्ट है, इसमें डैमेज हो जाएगा, इसलिए हम इनको थोड़ा लूज करने के लिए हम इस पर चोट लगाते हैं। तो लकड़ी की हथौड़ी या रबड़ की कोई हथौड़ी, इसको हम मेलेट बोलते हैं, उस मेलेट की चोट लगाते हैं तो उससे चोट लगती है, थोड़ी हल्की लगती है, लेकिन ये यहाँ से ढीला हो सकता है, हो जाएगा और उसको हम खोल सकते हैं। अब इसको अब जब हमने इसको खोल दिया, रोटर और स्टेटर को अलग कर दे, तो यहाँ पे हमें दिखेगा बियरिंग कप, वहाँ अंदर बियरिंग लग रहा था, तो बियरिंग कप के जो बियरिंग के कप लगा था उसके स्क्रू खोलकर बियरिंग का ढक्कन हटाया जाता है। यानी बियरिंग ये बहुत ही काम की चीज़ है, यानी कि पंखे की जो ये घूर्णन करती है बिल्कुल इससे स्मूथ चलती है और पूरे पंखे का वजन बियरिंग पे टिका रहता है। जो पंखे की जो धुरी है, एक्सल है, वो उसको बियरिंग ही पकड़ के रखता है। और उसके बाद एक ये जो बियरिंग पुलर एक उपकरण होता है, उस बियरिंग टूल होता है एक तरीके का, तो उस बियरिंग पुलर की सहायता से बियरिंग को निकाला जाता है और बियरिंग को हम बाहर निकाल लेते हैं। और उसके बाद भी हम इसके जो बियरिंग के अंदर ग्रीसिंग है, तेल है आदि, हम इसमें सफाई है वो कर लेते हैं। और इसके बाद में स्टेटर वाइंडिंग, यानी स्टेटर में जो वाइंडिंग होती है उसका ओपन सर्किट टेस्ट, शॉर्ट सर्किट टेस्ट, अर्थ फॉल्ट टेस्ट की जांच के लिए परीक्षण किया जाता है। यानी स्टेटर में दो वाइंडिंग होती है, आपको पहले बताया, एक दो वाइंडिंग कौन सी होती है, एक रनिंग वाइंडिंग, एक सहायक वाइंडिंग। दोनों वाइंडिंग के हम ओपन सर्किट यानी खुला परिपथ टेस्ट, शॉर्ट सर्किट यानी लघु परिपथ टेस्ट और अर्थ टेस्ट यानी कि भू संपर्क दोष, ये आदि का परीक्षण किया जाता है। और परीक्षण करने के बाद में हम देखते हैं कि इनमें कोई फॉल्ट मौजूद है क्या कोई फॉल्ट है इसमें। अगर कोई इसमें जांच में यदि कोई खराबी पाई जाती है तो उसे ठीक किया जाता है और फिर ब्लोवर की सहायता से धूल मिट्टी हटाई जाती है तथा तेल ग्रीसिंग की जाती है। ब्लोवर की सहायता से, ब्लोवर क्या होता है, ब्लोवर प्रेशर से हवा को फेंकने की एक मशीन होती है, तो उस मशीन से हम प्रेशर से हवा फेंकते हैं तो जो भी इसके अंदर गंदगी धूल मिट्टी वो होती है वो उसको हटा देते हैं। उसके बाद जितने भी हमने पार्ट खोले हैं उसमें जिसमें ज़रूरत है उसमें तेल ग्रीसिंग लुब्रिकेटिंग वगैरह जो करना है कर सकते हैं। इसके जैसे बियरिंग है उसके अंदर ग्रीस लगाना है वो ग्रीसिंग लगा देंगे। तो ये तो सारा ये काम था डिसमेंटलिंग का। अब डिसमेंटलिंग आपका हो गया, पंखा एक एक खुल गया, उसकी जांच हो गई, उसका दोष थे उन दोष को हमने वापस दुरुस्त कर दिए, सारे जो भी इसके अंदर दोष थे उसको हमने ठीक कर दिया, अगर थे तो, नहीं था तो कोई बात नहीं,
और हम सीरीज टेस्ट लैब से सबकी जांच हमने दोबारा से कर ली है। तो इसके बाद में हम इसको असेंबल करेंगे। तो इसके बाद पंखे को पुनः फिट असेंबल किया जाता है और फिट करते समय वही प्रक्रिया अपनाते हैं जो पंखे को खोलते समय अपनाई थी। यानी कि पंखे को जब हमने खोला था और लास्ट तक एंड तक जो अपनाएंगे तो वो रिवर्स के अंदर वापस उससे लास्ट तक वहाँ तक उसको पुनः वही प्रक्रिया को अपनाते हैं जब तक कि पंखे को हमने वापस छत की कड़ी के नहीं लगा दिया। और फिर हम उसको जो सीलिंग रोज की सप्लाई हटाई थी उस सीलिंग रोज की सप्लाई को पुनः जोड़ देते हैं और पंखे को चालू कर देते हैं और पंखे को देखते हैं कि पंखा हवा दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो ये ध्यान भी रखते हैं कि पंखा लगाते समय कि हमें जो ब्लेड है, पंखुड़ियाँ हैं, कहीं उल्टी तो नहीं लगा दी है। अगर उल्टी लगा दी होगी तो पंखा हवा ऊपर की ओर फेंकेगा, ऊपर की छत की ओर फेंकेगा, नीचे की ओर नहीं फेंकेगा। तो इसलिए हमें ये ध्यान रखना है कि पंखा की जो ब्लेड है, पंखुड़ियाँ हैं, वो प्रॉपर तरीके से लगाई जाए। अब इसके बाद में हमें पंखे में कुछ सावधानी रखनी पड़ती है। तो सावधानी कौन सी सावधानी है? सावधानी है कि छत पर पंखे का कुंडा मजबूत होना चाहिए। यानी कि जहाँ पे पंखा लटकाते हैं तो उस पंखे जो का लटकाने का जो वहाँ पे छत पे कड़ी या कुंडा लगा वो मजबूत, बहुत मजबूत होने चाहिए, अन्यथा पंखे के गिरने से दुर्घटना हो सकती है। नीचे कमरे में कोई बैठा है, ऊपर से पंखा कड़ी टूट जाए और पंखा अपने चलता हुआ अपने गिर सकता है तो दुर्घटना हो सकती है। पंखे की कड़ी या कुंडा बहुत मजबूत होना चाहिए। दूसरी सावधानी ये है कि पंखे की ऊंचाई कम से कम 9 फुट होनी चाहिए। यानी कि आपका जो फर्श है वहाँ से लेके पंखा ऊपर है तो कम से कम 9 फुट अवश्य उसकी होनी चाहिए। 9 फुट से नीचे नहीं रखना चाहिए इसकी हाइट को। ये सेफ्टी के लिए है। हम कोई काम कर रहे हैं, हमने स्टूल पे चढ़ गए, ऊपर हाथ कर दिया तो चलते हुए पंखे से चोट लग सकती है। इसलिए कम से कम इसकी जो हाइट है वो 9 फीट जरूर होनी चाहिए। अगली सावधानी ये है तो पंखा छत से कम 9 इंच नीचे होना चाहिए। यानी कि जो छत की कड़ी से पंखा हमने लटकाया है तो वो कम से कम 9 इंच, यानी कि ये जो लटकन छड़ है ये कम से कम 9 इंच की तो अवश्य होनी ही चाहिए। ज़्यादा हो तो अच्छी बात है लेकिन कम से कम 9 इंच की, क्योंकि जो पंखा घूमता है तो घूमते वक्त जो हवा लेता है वो हवा ऊपर से लाकर फिर नीचे फेंकता है। तो ऊपर की हवा अगर आप ऊपर छत के टच कर दोगे तो ऊपर की हवा लेने के लिए वो स्पेस नहीं बचेगा तो हवा नीचे फेंक नहीं पाएगा। तो ये कम से कम 9 इंच होनी चाहिए। वो ज़्यादा हो तो लेकिन ज़्यादा इतनी नहीं हो कि नीचे से आपका जो हाइट है फर्श से वो 9 फीट से कम हो जाए। तो ये थी सावधानियाँ। तो ये था पंखा, छत का पंखा। तो छत आज हमने पढ़ी छत की जो पंखा है उसकी कंस्ट्रक्शन, उसका कार्य सिद्धांत और उसके जो डिस्मेंटलिंग है, असेंबलिंग है और सावधानी है। तो ये सारा का सारा ये हमने पढ़ा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है तो अक्सर ये एग्जाम में आता है। तो इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आपको ये ध्यान रखना है, एक तो कैपेसिटर इसके अंदर 2.5 माइक्रोफैराड काम आता है। दूसरा इसके जो मोटर है वो काम आती है कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन, सिंगल फेज की कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर काम में आती है। दूसरी इसके साथ पंख जो ब्लेड होती है उसके साथ में जो पिच एंगल होता है वो 10 डिग्री या 15 डिग्री का होता है। दूसरा इसमें जो ब्लेड है या पंखे का जो हम साइज जिसको बोलते हैं वो इनकी साइज अलग अलग साइज होती है। जैसे 900 mm, 1050 mm, 1200 mm और 1400 mm। तो ये जो वीडियो है अब इसको आप YouTube पे देख सकते हो और आप एग्जाम के लिए इस वीडियो की सहायता से हेल्प ले सकते हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।